सुबह का समय था। नवरंगपुर गांव की गलियों में हल्की धूप टपक रही थी। पक्षी अपने अपने ढंग से गाना गाकर दिन की शुरुआत कर रहे थे। गांव के ठीक पीछे फैला हुआ था जादुई जंगल। साधारण जंगल नहीं, वहाँ के पेड़ अजीब तरह से हवा में झूमते थे, मानो किसी अदृश्य लय पर नाच रहे हों। कभी कभी तो लगता था जैसे पेड़ आपस में बातें कर रहे हों। गांव वाले जंगल से थोड़ा डरते थे और थोड़ा प्यार भी करते थे। डर चूंकि कहा जाता था कि वहां जानवर इंसानों से बात कर सकते हैं, और प्यार क्योंकि वही जंगल गांव को हर मौसम में जीवित रखता था। दादी, आज फिर जंगल से अजीब आवाज आई। लगता है पेड़ फिर से हंस रहे थे। अरे वो पेड़ नहीं, तुम्हारी कल्पना है। लेकिन जंगल में दिल वाले इंसान सच में जानवरों से बात कर सकते हैं। सच में? मतलब मैं भी कर सकता हूँ? दिल साफ हो, नियत अच्छी हो तो कोई भी कर सकता है। लेकिन याद रखना, जंगल प्यार समझता है, डर नहीं। रोहन जंगल को दूर से देखता है। उसकी आंखों में जिज्ञासा, शरारत और थोड़ा सा साहस चमकता है। कहानी की असली शुरुआत यहीं से होती है, जहाँ एक बच्चा सोचता है, क्या मैं सच में जानवरों की भाषा समझ सकता हूँ? दोपहर का समय था। रोहन धीरे धीरे जंगल की तरफ बढ़ रहा था। रास्ते में पत्तों पर सूरज की किरणें ऐसे गिर रही थीं, मानो कोई सुनहरी चादर बिछी हो। चारों तरफ एक अजीब सी खामोशी थी। न पक्षियों की आवाज, न हवा की सरसराहट, बस गहराई में कहीं कोई भारी सी आवाज गुरगुराती महसूस हो रही थी। रोहन रुकता है। उसे महसूस हुआ जैसे कोई उसकी तरफ देख रहा हो, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी, धीरे धीरे आगे बढ़ा। अच्छी इतनी जोरदार चीख के सामने की मिट्टी उछलकर रोहन के चेहरे पर आ गई। धुएं जैसे धूल के बीच से धीरे धीरे एक बड़ा सुनहरी अयाल वाला शेर बाहर आता है, पर वो बाकी शेरों जैसा खतरनाक नहीं लगता। उसकी आंखें पानी से भरी थीं, नाक लाल थी और उसने गले में ऊनी मफलर बांध रखा था। शेर मफलर पहनकर? अच्छी। और क्या, जंगल की हवा आजकल बहुत ठंडी चलती है। अच्छी। एसी का टेम्परेचर किसी ने बढ़ा दिया है। लेकिन शेर तो दहाड़ते हैं, चीखते नहीं। दहाड़ता तो मैं भी हूँ, पर ठंड की वजह से आवाज अटक जाती है। अच्छी, सुनना, मैं दहाड़ता हूँ। अच्छी। दहाड़ की जगह फिर छींक निकलने से रोहन पेट पकड़कर हंसने लगता है। शेरू रोहन को देखता है और अचानक घबरा जाता है। तू इंसान है, काटेगा तो नहीं? इंसान बहुत चालाक होते हैं। अरे, इंसान जानवरों को काटते हैं? ये तो उल्टा हो गया। अच्छी, क्या पता तुम लोग जंगल में आकर पेड़ काटते हो, फल तोड़ते हो, तो सोचा इंसान शायद शेरों को भी काटते होंगे। रोहन जोर से हंसता है। शेरू भी धीरे से मुस्कुरा देता है, जैसे दोस्ती की शुरुआत हो गई हो। मुस्कुराते हुए दोनों कुछ देर एक दूसरे को देखते रहे। एक इंसान, एक शेर, दोनों पहली बार एक दूसरे को देखकर घबराए भी थे और हंसे भी थे, लेकिन दिल के अंदर दोनों को महसूस हुआ, ये मेरी जिंदगी बदल सकता है। धीरे धीरे रोहन आगे बढ़ा और बोला, मेरा नाम रोहन है और मैं किसी को नहीं काटता। और मैं हूँ शेरू, जंगल का सबसे ठंडा शेर। मतलब मुझे हमेशा ठंड लगती रहती है। अच्छी। शेरू और रोहन अब पेड़ों के बीच लकड़ियों से बनी एक छोटी खुली जगह में बैठ गए। ऊपर पेड़ों से छन छन कर आती धूप शेरू की सुनहरी अयाल पर पड़ रही थी, लेकिन ठंड की वजह से वो अब भी मफलर में लिपटा था।
अचानक शेरू के चेहरे पर चिंता की लकीरें उभर आईं। क्या हुआ शेरू? छींक के अलावा भी कोई टेंशन है क्या? है भाई, बहुत बड़ी टेंशन है। मेरी शेर वाली इज्जत खतरे में है। इज्जत? जंगल में सब तुम्हें शेर राजा मानते होंगे। नहीं यार, वो सब तो पहले था। अब तो सब कहते हैं, ये देखो पगला शेरू आ रहा है। शेरू ने आसपास देखा कि कोई सुन तो नहीं रहा, फिर धीरे से बोला, जंगल में एक बंदरों का गिरोह है, चिंपू गैंग। उनकी शरारतें मेरी जिंदगी खराब कर रही हैं। क्या करते हैं वो? सबसे पहले तो हर सुबह मेरी दहाड़ की प्रैक्टिस चलती है, पर अच्छी। दहाड़ की जगह छींके आने से रोहन फिर हंस पड़ा। जैसे ही मैं राह शुरू करता हूँ, बंदर पेड़ों पर बैठकर ताली बजाते हैं और चिल्लाते हैं, वाह वाह, शेरू जी की दहाड़ 50% डिस्काउंट में है। और सुन, जैसे ही मैं बैठकर आराम करता हूँ, चिंपू गैंग मेरा पूंछ पकड़कर खींचता है और मिनट में 100 कूद लगाकर भाग जाता है। इतनी तेजी? इतनी कि मेरा मफलर गिर जाए और मुझे ठंड लग जाए। फिर मैं छींकता रहता हूँ और बंदर मेरे छींक की आवाज के रील्स बनाते हैं। कल तो हद ही कर दी। एक बंदर ने पेड़ से आम तोड़कर मेरे सिर पर दे मारा। मैं तो खुश था कि आम मिलेगा, पर वो कच्चा था। ओह, बहुत दर्द हुआ? दर्द तो हुआ, पर उससे ज्यादा इंसल्ट हुई। पूरा जंगल हंस रहा था कि शेरू को आम ने मारा। कृपया कुछ कर दे रोहन। तू इंसान है, तेरा दिमाग बहुत तेज होता है। मेरा तो दिमाग ठंड से जम गया है। अच्छा, तो इंसान दिमाग और शेर ताकत। डील पक्की। चलो फिर बंदरों की क्लास लेते हैं, दोस्तों की तरह। और मजेदार तरीके से। रोहन और शेरू दोनों पास की एक खुली जगह पर बैठते हैं। शेरू ठंड से कांप रहा है, लेकिन इतना उत्साहित है कि पूंछ अनजाने में हिल रही है। चिंपू गैंग को सबक सिखाने के लिए दिमाग चाहिए और थोड़ा नाटक भी। नाटक? मैं तो असली शेर हूँ, मुझे क्या नाटक करना है? नाटक तू नहीं, तेरी कॉपी करेंगी। कॉपी? मेरी? किससे? रोहन जंगल के सूखे पत्ते, बेलें, घास और लकड़ियां इकट्ठा करने लगता है। क्या तू पेड़ लगाने आया है या बंदर भगाने? दोनों, अभी दिखाता हूँ। शेरू हैरानी से उसे देख रहा है। रोहन लकड़ियों से एक बड़ा ढांचा बनाता है, मानो एक खड़ा हुआ इंसान। फिर घास से शेरू जैसी आयाल बनाता है। 2 मोटे आमों को जोड़कर शेरू जैसी गोल गोल आंखें बनाता है। अरे वाह, ये तो मेरे बड़ा बोल्ड वर्जन जैसा दिख रहा है। मेरे से ज्यादा स्मार्ट लग रहा है। स्मार्ट तो मैं बनाऊंगा, तू नहीं। रोहन और शेरू एक पेड़ के पीछे छिपकर प्लान की आखिरी सेटिंग करते हैं। रोहन पेड़ की ऊंचाई मापता है और अपने बैग से एक पतली रस्सी निकालता है। रस्सी को वो पुतले के एक हिस्से से जोड़ता है और दूसरा सिरा अपने हाथ में पकड़ता है। ये रस्सी क्यों? जैसे ही बंदर पुतले पर कूदेंगे, मैं रस्सी खींचूंगा, पुतला नीचे गिरेगा और उन्हें लगेगा कि शेरू उठकर खड़ा हो गया। लेकिन अगर उन्हें पता चल गया कि ये नकली है, तो तू असली दहाड़ या छींक कुछ भी मार देना। मुझे लगता है छींक ही भरोसेमंद है। कुछ देर बाद चिंपू गैंग की हंसी आने लगी। ओए देखो, शेरू फिर खड़ा है। चलो परेशान करते हैं। आज तो इसकी पूंछ खींचकर 200 कूद लगाऊंगा। जैसे ही पहला बंदर पुतले के सिर पर बैठता है, रोहन धीरे से रस्सी खींचता है। पुतला अचानक घूम जाता है, जैसे अभी अभी जिंदा हुआ हो। अरे अरे, ये तो हिल गया।
शेरू जिंदा है, आज तो गया काम। पेड़ के पीछे छिपा शेरू बहुत जोर से दहाड़ने की कोशिश करता है। आची! इतनी जोरदार छींक के पत्ते उड़ जाते हैं। बंदरों के कान खड़े हो जाते हैं। ये दहाड़ थोड़ी थी, ये तो तूफान था, भागो यहाँ से। बंदर धड़ाधड़ भागने लगते हैं और रोहन व शेरू दोनों पेड़ के पीछे से निकलकर एक दूसरे को देखते हैं। हमारा प्लान 110% सफल। अब बंदर मुझे पगला शेर नहीं, दहाड़ू शेरू कहेंगे। चिंपू और उसकी पूरी बंदर गैंग कुछ देर बाद वापस लौट के आते हैं। उनके चेहरे पर अब शरारत नहीं बल्कि पछतावा था। लो, फिर आ गए। अब क्या करेंगे रोहन? ये आवाज डर की नहीं, शर्म की लगती है। शेरू भाई, हमें माफ कर दो। हमने सोचा नहीं था कि हमारी मस्ती तुम्हें दुख देगी। तुम माफी मांग रहे हो? सच में? हाँ, तुम छींकते थे, हमें हंसी आती थी, पर हमें ये नहीं पता था कि तुम ठंड और टेंशन से परेशान हो। और वो आम, वो तो गलती से कच्चा था। असल बात तो ये है, हम तुम्हें चिढ़ाते इसीलिए थे क्योंकि तुम कभी बात ही नहीं करते थे। हमें लगा तुम हमें दोस्त नहीं मानते। मैं तो बस ठंड से परेशान रहता था, इसीलिए चुप रहता था। ये अदरक तुलसी का काढ़ा है, तुम्हारी छींक के लिए बनवाया है। देखा शेरू, सिर्फ इंसान ही नहीं, जानवर भी समझदार होते हैं। कभी कभी शरारत सिर्फ दोस्ती की कोशिश होती है। मुझे माफ करना दोस्तों, मैं भी तुमसे दूर रहने लगा था। अगर दोस्त बनना है तो आज से बंदर गैंग और शेरू एक ही टीम। यही था वो ट्विस्ट। शेरू ने समझदारी दिखाई और बंदरों ने दिया असली सबक। शरारत के पीछे भी कभी-कभी दोस्ती छिपी होती है। जंगल की शाम अब सुनहरी हो चुकी थी। पेड़ों की पत्तियां हल्की हवा में झूम रही थी और माहौल में अजीब सी शांति और खुशी थी। शेरू, रोहन और चिंपू गैंग एक बड़े बरगद के नीचे बैठकर बातचीत कर रहे थे, जैसे पुराने दोस्त हों। देखो दोस्तों, गलतफहमी से बड़ी कोई मुसीबत नहीं होती। अगर तुम सब पहले बात कर लेते तो शेरू को इतना नहीं झेलना पड़ता। सही कहा। हमने सोचा था कि शेरू हमें इग्नोर करता है, इसलिए चढ़ाते थे, पर असल में तो वो ठंड से दुखी था। और मैं सोचता था कि तुम मुझे परेशान करने में मजा लेते हो, पर आज पता चला कि तुम तो बस दोस्त बनना चाहते थे। अचानक शेरू के नाक में हल्की सी खुजली हुई। सभी बंदर डरकर एक कदम पीछे हुए। रुको रुको, काढ़ा अभी पिलाते हैं। अच्छी। जंगल की हवा में हंसी की आवाज फैलती है। मनुष्य और जानवरों की टीम एक होकर बैठी है, एक सुंदर संदेश के साथ। और कहानी खत्म होती है एक मुस्कान और नई दोस्ती के साथ।